आ गए हैं बर्ड हैबिटेट जोन में। यहाँ पे लग रहा है यार कि हैं बर्ड्स, यहाँ पे जेन्युइनली बर्ड्स हैं। ये ओखला बर्ड सेंचुरी जैसा वो ढकोसला नहीं है। बहुत धांसू है यार ये जो भी है। जंगल है क्या आगे, चलें? गिल्लू किधर? सांप नहीं दिखना चाहिए, बाकी सब ठीक है। सो दिस इज़ इट। नर्सरी देख ली, ये भी देख लिया 2008 में। अच्छा ऐसा ही है। दिस इज़ मुगल पवेलियन। ना देने ना देने ना, ठीक है चलो।